पास एक मूव स्टार का होम थिएटर है जिसमें हमारा फॉल्ट क्या है, पावर से कुछ पावर वगैरह आ रहा है, लेकिन हमारे इसमें जो फॉल्ट है, हमारा आवाज़ तेज़ी के साथ नहीं आ रहा। तो इसमें आपने देखा कि आवाज़ ना ही धीमी हो रही है ना ही तेज़ी हो रही है। ये जो फॉल्ट होता है आपका वॉल्यूम का होता है। वॉल्यूम बटन आप चेंज करेंगे तब तो प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि वॉल्यूम टोन काम ना करने की वजह से आपका समस्या से बन रही है। 6 पिन का वॉल्यूम कंट्रोल लगा हुआ है। चलिए मोबाइल को स्टैंड पर कर लेंगे और देखेंगे इसमें फॉल्ट, इसको चेंज करने के बाद हमारा फॉल्ट क्लियर होगा कि नहीं। तो धीमी आवाज़ आने वाली जब प्रॉब्लम होती है 100% यहीं से होती है। तो इस चीज़ को चेंज करके एक बार देखेंगे। चलिए मैं चेंज करता हूँ आपके सामने। ये रहा इसका बोर्ड जो कि हमने रिमूव कर लिया है। इसमें क्या है कि मैं फ्लैश लाइट को थोड़ा सा ऑन कर लूँगा क्लियर करके आपको दिखाने के लिए। फ्लैश लाइट को ऑन करने से इसमें कनेक्टर जो लगे हैं कनेक्टर आपका उल्टा सीधा नहीं होगा। बस आपको फ़ोटो वगैरह खींच लेना है। ध्यान देकर आप काम करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। हम इसकी जो बटन है बटन चेंज करके एक बार देखेंगे। इसको रिसोल्ड करना होगा सभी पिनों को, उसके बाद आसानी से निकल जाएगा। हालांकि आप डिसोल्डर पंप के माध्यम से, ब्रश के माध्यम से, जिस प्रकार से आपको आसान लगता है उस प्रकार से आप निकाल सकते हैं। लास्ट ऑप्शन ये भी रहता है कि बटन को आप काट पीट कर भी निकाल सकते हैं। बटन को काट दें, उसका प्रिंट जो है आसानी से आप निकाल पाएंगे। यह दूसरा तरीका मैं आपको ये भी बता रहा हूँ कि इसके ऊपर आप सभी पिनों पर शोल्डर लगा लें। जैसे कि यहाँ से हमने नीचे की पिन छुड़ा ली है, इसके बाद हम यहाँ पर शोल्डर लगा लेंगे। सभी पिन पर हम शोल्डर लगा लेंगे। उसके बाद हम हीट देते रहेंगे, आसानी से खींच लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा और बहुत ही बेहतर तरीके से निकल जाएगा। कोई प्रिंट डैमेज नहीं करते हुए हम निकाल पाएंगे। मैं इसको निकाल के दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आपके सामने। ये देखें, ये आप सोल्डरिंग आयरन चलाते रहें, ये आसानी से निकल जाएगा। बहुत ही आसान और सरल तरीका है और कम समय में निकल जा रहा है। ये देखें, ये निकल चुका है। जूम थोड़ा सा कर लेंगे। ये देखें, ये निकल चुका है। इसके सभी प्रिंट को खाली कर लेना होगा। शोल्डर जो एक्स्ट्रा रिमूव करके नीचे कर दें। ये देखें, ये देखें, और ये बात का भी ध्यान रखें कोई भी जो प्रिंट है आपस में सटा हुआ ना हो। ये बात का आपको ध्यान देना। ये देखिए, सभी प्रिंट को रिमूव कर लिया। एक वॉल्यूम बटन रिमूव कर दिया है मैंने, और इस साइड से इसके नीचे वाले टर्मिनल को पहले हम उठाएंगे धीरे धीरे करके। उसके बाद हम क्या करेंगे कि ऊपर वाले पॉइंट पर हम एक साथ शोल्डर सब पर लगा देंगे। ये जो शोल्डर मैंने गिरा दिया है रिमूव करके, तो यहीं पास में इसको लगा दूँगा। ये देखिए, काफ़ी सरल तरीके से निकल जाएगा। सभी पिन पर शोल्डर जमा देना। सभी पिनों पर शोल्डर जमा देने के बाद एक एक साइड से आपको खींचने के प्रयास करना होगा। ये देखिए, मैं खींच रहा हूँ। ये देखिए, ये भी निकल चुका है। जिसका प्रिंट वगैरह आपको साफ कर लेना होगा। ये देखिए, ये देखें, ये जो प्रिंट है काफ़ी बेहतर साफ मैंने कर लिया है। ये भी ध्यान दें कि कोई प्रिंट आपस में सट ना जाए, कोई प्रिंट आपस में सट ना जाए। सेम ही नंबर की मैंने बटन ले ली है डुअल चैनल में, B104। इसका भी नंबर देखें, B104। सेम ही नंबर का दो बटन मैंने ले ली है। और आवाज़ के लिए माफ़ी चाहूँगा, मेरे पास इतना पैसा नहीं है कि मैं एक माइक ले सकूँ। उसके लिए मैं कुछ भी नहीं कर सकता। धीरे धीरे करके मैं अपग्रेड करूँगा सिस्टम को अपने पूरा। तो अभी तो मैं यहाँ पर इसकी जो बटन है इसको आप जिस प्रकार से निकालें उसी प्रकार से आप फिक्स कर लें। इसमें कोई भी नेगेटिव पॉजिटिव वाला पॉइंट नहीं है। ऐसा जिस प्रकार से आपने निकाला उसी प्रकार से आप फिक्स करेंगे तो फिक्स हो जाएगा काफ़ी बेहतर तरीके से। बस आपको पिनों का ध्यान देना पड़ेगा, जिस प्रकार से निकला उसी प्रकार से आप फिक्स करें। ये देखें, इसको फिक्स कर लेता हूँ। जैसा कि हम पहले इस वाले पॉइंट पर, ये वाले चैनल को मैं किसी भी चैनल पर आप वॉल्यूम बटन को फिक्स कर सकते हैं। ये देखिए,
एक पॉइंट पर फिक्स कर दिया, दूसरे पॉइंट पर भी एक न्यू वॉल्यूम बटन जो है मेरे पास, इसको मैं फिक्स कर देता हूँ। इसके बाद हम सोल्डर करेंगे और देखेंगे जो हमारी धीमी आवाज़ की ये समस्या थी वो हमारी सॉल्व होगी कि नहीं होगी, और होती है कि नहीं। हालांकि 100% जो हमारा फॉल्ट है बटन का, ये बटन चेंज से हमारा प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाता है। तो चलिए देखता हूँ सभी प्रिंट अच्छे तरीके से आप बारी बारी करके चेक कर लें। जो प्रिंट डैमेज हो चुका है उसको स्केच करके इधर उधर से जंपर वगैरह मार दें। जो प्रिंट सही है तो उसको सही रहने दें। जैसा कि मैं इसमें देख पा रहा हूँ, जो प्रिंट हमको डैमेज लग रहा है उस प्रिंट को हम अच्छे तरीके से स्केच वगैरह करके सोल्डर कर देना होगा वहीं पर। वो प्रिंट जैसा कि देख सकते हैं, यही प्रिंट यहाँ पर मैंने स्केच करके बनाया है। ये देखिए, ये ऊपर वाले पॉइंट पर मैंने सोल्डर कर दिया, ये देखें। और जैसे इसका पॉइंट इस साइड आ रहा है क्योंकि वो लाइन जो जा रही है उसी साइड से, लेकिन ब्रेक हो चुकी है, तो इसको मैंने इस साइड करके सोल्डर मार दिया। मैं सभी पॉइंट पर सोल्डर करके दिखा देता हूँ। इस जगह पर मैंने यहाँ पर लगा लिया है, तो यहाँ पर आप थोड़ा सा ब्रश की मदद से आप साफ़ कर सकते हैं। साफ़ कर देंगे, पेट्रोल वगैरह थिनर वगैरह साफ़ कर दें। हालांकि मैं इसको ऐसे रहने दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। थोड़ा बहुत जितना हो सके आप साफ़ कर दें। इसको मैं टेस्ट करता हूँ, फिक्स करता हूँ। जो हमारा सिस्टम पे पहले हमारा वॉल्यूम धीमा नहीं हो रहा था, तो मैंने 0 पर वॉल्यूम का रखा है, धीमा एकदम। वॉल्यूम बढ़ाने पर बराबर आवाज़ बढ़ भी रही है। दोनों की आवाज़, बेस और वॉल्यूम की आवाज़ बराबर कंट्रोल हो रही है। पूरा प्रॉपर फिक्स करके दिखाते हैं। प्रॉपर मैंने फिटिंग कर दिया है, पूरी तरीके से मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। वॉल्यूम घुमाएंगे, हल्का सा घुमाएंगे, वॉल्यूम बराबर काम कर रहा है, बेस वाले बराबर काम कर रही है। जो कि आवाज़ बहुत धीमी थी, ज़्यादा चलाएंगे कॉपीराइट क्लेम बन जाएगा, इसलिए मैं ज़्यादा नहीं चलाऊँगा। प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो चुकी है। ओनली दोनों सिंगल वॉल्यूम को चेंज करने के बाद, दोनों वॉल्यूम को चेंज कर देने से आपके 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।